गुटरगू कर कबूतर आया, अपने साथ संदेशा लाया। खौं खौं कर बंदर गुर्राया, खरगोश डर कर भाग गया। टर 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 मेंढक टर्राया, बरसात को अपने साथ लाया। ढेंचू ढेंचू गधा रेंगता, कभी इधर कभी उधर लेटता। काम न करने का बहाना ढूंढता, कौन बोलता कैसे? कबूतर गुटरगू, बंदर खौं खौं, मेंढक टर टर, गधा ढेंचू ढेंचू। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।